Hello all, I Jatin welcomes you all to our YouTube channel A to Z Softech. Here you will get educational videos related to NCERT subjects and technical subjects based on computer science. If you find our videos helpful to you, please like and share the videos, do subscribe the channel and hit the bell icon to get updates about new videos. To get more clarity on the topic, watch the video till the end. Please feel free to post your queries in the comment section just below the video. You can reach to us using our email, WhatsApp and Telegram channel. The link is provided in the description box below the video. You can find our video using hashtag JatinSir, hashtag A2ZSoftTech. Now let's start with the topic. Now next is memory address map. Memory address map ka kya matlab hai? There is a system, ek CPU hai. In that CPU, यू हैव 16-bit एड्रेसेस, 16-bit का जो CPU है वो आपके पास, उसका इंस्ट्रक्शन जो है या एड्रेस जो है वो 16-bit का है. 16-bit का मतलब क्या होता है, यहाँ देखिए 1 से 16 जो इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट में मैंने आपको बताया था, एड्रेस, ऑपकोड एंड मोड, तीन चीज़ें होती हैं. वहाँ एड्रेस 11-bit का था, नाउ एड्रेस इज ऑफ 16-bit. Now address is of 16-bit. अगर 16-bit का address है तो maximum memory कितनी interface होगी? To calculate the memory capacity, you need to do the 2^2 number of address lines. Means अगर 2^16 है, मैंने third unit जब start कराया था तब भी आपको बताया था कि किस तरीके से execution होता है इसका, addresses का. Now 2^16 will gives you 2^6 and 2^10. 2^10 means 1K, 1 kilo. 1024 होता है, that is 1 kilo. 2^6 means 64. So using 16-bit address, using 16-bit address lines, you can connect up to 64 kilobyte of memory. You can connect up to 64 kilobyte of memory. Okay? 64 kilobyte का मतलब क्या होता है? 64 kilobyte means आप RAM और ROM दोनों का combination 64 kilobyte तक लग सकते हो. आप चाहें तो 64 kilobyte की एक RAM लगा लो, 64 किलोबाइट की कोई एक रोम लगा लो. मैक्सिमम बता रहा हूं मैं, 64 आएगा. अगर आपको रैम और रोम दोनों चाहिए, आप ऐसा कर सकते हैं कि 32 के दोनों लगा लिए. नाउ इट इज आल्सो पॉसिबल कि आपने 16 की रैम लगाई, 16 की एक रोम लगाई और 32 का एक रोम लगाया. ओके, इट इज आल्सो पॉसिबल कि आपने एक 32 का रैम लगाया, एक 16 का रैम लगाया और एक 16 किलो का आपने रोम लगाया. मींस दोनों के कॉम्बिनेशंस को कैसे भी आप बाइफ्रकेट कर सकते हो, बट इन टोटल द मेमोरी कैपेसिटी विल बी मैक्सिमम अप टू 64K. 16-bit एड्रेस बस इज देयर 1 to 16. ओके, नाउ ये 1 to 16 एड्रेस बस है, इसका मतलब क्या होता है, मैक्सिमम एड्रेस लाइन का मतलब क्या होता है, मैक्सिमम जो भी आपके पास एड्रेस बस है दैट इज 2^16 इज इक्वल्स टू 64 किलो. नाउ इस 2^16 64 किलो कैसे बना, इधर देखिए 2^10 एंड 2^6. 2^10 is 1024 or it can be 1K. Whereas 2^6 is 64. That means combining these two will become 64K. Bytes pulling is to. Okay? 64 kilobytes. So it means with this CPU, which is of 16-bit, we can interface maximum 64 kilobytes of memory. Okay, with the 16-bit address bus, we can interface maximum 64 KB of memory. Clear to everyone? Now,
इफ इन केस वी हैव अ 20 bit एड्रेस बस, इफ इन केस वी हैव 20 bit एड्रेस बस, देन हाउ मच मेमोरी वी कैन इंटरफेस? 2 raised to power 20 मीन्स two raised to power 10 is 1024. This is 1K. 1024 means 1024K, which is equals to 1M, mega. As full memory is in bytes, so 2 raised to power 20 means maximum 1 MB of memory. This memory is this memory is main memory. It's not secondary memory, it's main memory. Main memory is of two types. It can be either RAM or ROM. It can be RAM or ROM. Combination of these two, either of RAM, either of ROM, or anything. Now, let's the example of this, which is shown on the screen. The CPU is 16 bits, so we have 64 KB of memory. Maximum we can interface 64 KB of memory. Now, in case of 64 KB of memory, what will happen? It can be divided into RAM and ROM. As I told you, it can be divided into RAM and ROM. Now, in this mechanism, we have 4 RAM chips. 4 RAM chips. And 1 ROM chip. 4 RAM chip and 1 ROM chip. Total number of chip are 5. The maximum capacity can be up to 64 KB in any mechanism. मैकेनिज्म मीन्स आप नंबर ऑफ रैम और नंबर ऑफ रोम्स को वेरी कर सकते हो. नंबर ऑफ रैम, नंबर ऑफ रोम कुछ भी हो, एक रैम हो, दो रोम हो, तीन रैम हो, चार रोम हो, दैट डजंट मैटर एट ऑल. व्हाट मैटर इज द कॉम्बिनेशन ऑफ दीज मेमोरीज विल नॉट एक्सीड देन 64K. नाउ लेट्स सी how much RAM and ROM is here. RAM is of 128 bytes. How much RAM is there? 1, 2, 3, 4. Means 128 multiplied by 4. That is 512 bytes. 512 bytes is less than 64 kilobytes. It is possible. Then a ROM is there of 128. So, we need to just add on 128. It will become 640 bytes. It will become 640 bytes. Now, it is also possible to make 640 bytes of memory in case of 64 KB of memory. Means you have maximum capacity of 64 KB. आप 64 KB से कितना भी कम तो लगा सकते हो, but not more than 64 KB. Okay? So this memory capacity is what? It's a simple mathematics. You need to just add on all these memories. 128, 128, 128, 128 and 128. Now, let's see, here it is written 89 and it is written 128. This is a correction. Either this is 87 or this is not 128. Now tell me, if it is not 128, then what will be the amount of ROM over here? For 9 address lines, you need to calculate the memory. 2 raised to power 9, that is equals to 512. It means the ROM is of
512 bytes. Now, by adding these two memories, you will get 1024 bytes. That is another representation is 1 KB, 1 kilobyte. 1 kilobyte. And you can interface 64 kilobytes. So, it is less than 64 kilobytes. So, you can easily interface this amount of memory. Conceptually, interfacing कैसे होती है ये समझ में आया. Now, if I'm saying, let's take an example. Now, we have calculated what the capacity of memory, and we found that this much amount of memory can easily be interfaced with this much type of CPU. This much type of CPU means a CPU having 16 address lines can interface 1 kilobyte of memory very easily. Okay, now let's take an example. I have two chips of RAM. Each is having capacity of 128 kilobytes. Can we interface this memory with 16-bit CPU? Can we interface this memory with 16-bit CPU? Now, just to check this, you need to calculate the address lines required for this memory. You need to calculate the address lines required for this memory. Now, what is the address line for that memory? 128 kilobytes. For 128, the number of address lines will be 7. As 2 raised to power 7 is equals to 128, okay, and kilo. That is 2 raised to power 10. So you need at least 17 lines. You need at least 17 lines, but you have only 16 lines. So you cannot interface 128 KB of memory with 16-bit CPU. Clear to everyone? According to this diagram, we need to generate the memory addresses now. Okay. Now, memory addresses, what is the mean of address over here? Address means the location. Okay. As you are storing something, you are storing some data or you are retrieving some data from memory or to and from the memory, then what will happen? Each memory is having some locations, like this memory is having some location, this memory is having some location, and so on. कोई x element आपने read करना है. You need to know that this x resides where? Here, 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 or here only. Okay? Like in program, when you are storing a number, a is equals to 7. So a is a variable. It's variable having some address. Okay? So this variable ka kuch address hota hai. Address is the location, memory location wo kahan par reside kar raha hai. Now we are just calculating that memory address only. Okay? By using the memory address, you can easily find out where the location is, which memory is used, jo hai, is going to be used, and aapne kis memory se kaun sa data kahan se kab retrieve karna hai. Clear? Always remember, the starting addresses are by default 0, 0, 0, 0. As this is 16-bit address lines, so these 16-bit address lines are, just hold a minute. These 16 bits are represented into BCD representation. What is the BCD representation? Binary coded decimal. 4 bits together represents 1 digit. Now these are the 16 bits. 4, 4, 4, 4. Using a combination of 4, 4 bit,
दिस नंबर इज जनरेटेड. सो द फर्स्ट एड्रेस इज ऑलवेज जीरो. ओके, इस मेमोरी का जो फर्स्ट एड्रेस है वो हमेशा जीरो होगा, जो भी लोकेशन होगी. लाइक दिस इज द लोकेशन, तो कहां से स्टार्ट हुआ? जीरो से. लास्ट क्या लोकेशन होगी? दैट डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ लाइन, दैट डिपेंड्स ऑन द नंबर ऑफ लाइन्स. ओके, नाउ अगेन, नाउ लेट्स टेक एन एग्जांपल. दीज आर द 16 बिट्स, 1 2 3 4 5 6 अप टू 16. These 16 bits are initially at location 0 at point 0. So the binary yeah, BCD or the address representation is like 0000. This H is used for hexadecimal, means this number is representing in hexadecimal form. It means these 4 bits are represented in 16 bits. So this H is used for hexadecimal representation. Okay. Now, you have a memory of 128 bytes, you need 7 address lines. You need 7 address lines. Now counting from LSB, you need to change the 7 lines. Now 7 lines, LSB से 7 lines change करेंगे. How? लेट दिस इज अ मेमोरी. ओके, ये आपकी एक मेमोरी है. इस मेमोरी में पहली लोकेशन जो है दैट इज जीरो ओनली. द लास्ट लोकेशन मीन्स आपके पास ये सारा फिल हो चुका है, पूरी तरह भर चुका है ये. ओके, तो आप लास्ट लोकेशन पे आओ. पूरा भरने का मतलब ये जो 7 लाइन्स है, 1 2 3 up to 7, यहां तक ये सारी की सारी लाइन्स फिल हो चुकी हैं. फेल होने का मतलब कि आपके पास मैक्सिमम दो ही नंबर होते हैं यहाँ पे, 1 1 1 1 1 1 1. अकॉर्डिंग टू द मेमोरी कैपेसिटी, लिसन केयरफुली, अकॉर्डिंग टू द मेमोरी कैपेसिटी यू नीड टू चेंज द एड्रेस लाइन. एज द मेमोरी इज 128 byte, सो इट इज हैविंग 7 लाइन्स. ओके, सो एलएसबी से आप 7 लाइन्स को चेंज कर देंगे 0 से 1. ओके, आई विल टेल यू ये ऐसा कैसे हुआ ये. ओके, एंड रेस्ट ऑफ द बिट्स विल बी सेम एज प्रीवियस. क्लियर टू एवरीवन? अगेन मेक द पेयर ऑफ 4 4 बिट्स, कन्वर्ट इट 0 0 0 1 1 इज 7, टेट्रा 1 इज F. नाउ दिस इज द एड्रेस ऑफ फर्स्ट चिप. दिस इज द एड्रेस ऑफ फर्स्ट चिप, स्टार्टिंग एड्रेस. इन दिस केस यू नीड टू कैलकुलेट ओनली स्टार्टिंग एंड एंडिंग एड्रेस, स्टार्टिंग एंड एंडिंग एड्रेस ओनली. ओके, नाउ इन द सेम मैनर एज वी क्रिएटेड द फर्स्ट चिप एड्रेस, now for the second chip, for the second chip, this is the first chip, now second, third and then fourth, after that the fifth chip will be there, ROM chip. When you see the first address, 2 or 3 points are there, just only you need to remember all this. In case of first address of any chip, whether it is RAM, whether it is ROM or anything else, फर्स्ट एड्रेस हमेशा जीरो से स्टार्ट होगा. सबसीक्वेंट एड्रेसेस जो होंगे वो लॉजिक से जनरेट करेंगे. अब सेकंड है, इफ इन केस अगर आप देखते हैं कोई भी नंबर है, फॉर एग्जांपल लेट मी शो यू हियर, इफ देयर इज अ नंबर 24, द नेक्स्ट नंबर विल बी 25 बाय एडिंग 1. सो the first chip starting from 0 ending up to 007F, you need to calculate the next address, the next address, and that address will be the first address of second chip, and that address will be the first address of second chip.
ओके, नाउ परफॉर्म द एडिशन. दिस इज फॉर योर रिमेम्बरिंग. ओके, ये आप एग्जाम में या न्यूमेरिकल में करके नहीं देखेंगे, जस्ट आपको शो करना है कि कैसे होगा. ओके, तो आप अपने रेफरेंस के लिए प्लस वन करेंगे बस. वन प्लस वन जीरो, वन वन प्लस वन ये कैरी जनरेट करेगा, दैट कैरी एंड दिस बिट इज जीरो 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 एंड वन. रेस्ट ऑफ द बिट्स आर सेम. जो भी काम कर रहे हैं आप लॉजिकली करेंगे. कैलकुलेट द एड्रेस. जीरो जीरो एट जीरो एच, जीरो जीरो एट जीरो एच. ओके, अगेन दिस मेमोरीज ऑफ 128 बाइट. अगेन दिस मेमोरीज ऑफ 128 बाइट. सो लास्ट एड्रेस विल बी अगेन मार्किंग 7 बिट्स एज हाई. रेस्ट ऑफ द बिट्स विल बी सेम. Now calculated. Zero zero F F zero zero F F. This is the first address. This is the second address. Now third address will be. You need to do this. Okay. I'm just writing the address directly. Zero one zero zero H. 017FH 0180H 01FFH. ओके, ये एड्रेसेस डायरेक्ट लिखे हैं मैंने. आपको यहां पर ये जो चार्ट है ये पूरा चार्ट बनाना पड़ेगा. ओके, खुद से चेक करना पड़ेगा कि ये जो एड्रेसेस मैंने लिखे हैं ठीक हैं या गलत हैं. नाउ दिस एड्रेस, इस एड्रेस को हम यहां लिख लेते हैं जीरो वन एफ एफ. ओके, आफ्टर दिस द मेमोरी इज ऑफ 512 बाइट्स. द मेमोरी इज ऑफ 512 बाइट्स. 512 means 2 raised to power 9. In this case, you need to vary 9 lines. But before that, you need to calculate the first address of this. For calculating the first address of next chip, just simply add 1. Okay? Now it will become 5 तो आसानी रहेगी. क्लियर. नाउ काउंटिंग फ्रॉम एल एस बी मार्क 9 लाइन्स एज 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rest of the bits are same as earlier. 4, 4, 4 and 4. Now this address will be 0200H and the last address is 03FFH. Now every one of you note down this table. Aap is table ko note down karenge. Now see, for RAM 1, the addresses were 00002007F. Upar hexadecimal likha hua, toh yahan pe humne H alag nahi likha. Okay? Again, 0080 for second. 0080 se 00FF. 0100 se 017F.
0180 से 01FF एंड फॉर रोम इट इज 0200 से 03FF. नाउ दिस इज अ कंप्रेस्ड टेबल. ये कंप्रेस्ड टेबल है जिसमें डोंट केयर की कंडीशन लगी हुई है. ये जो एक्स है दैट मीन्स डोंट केयर. इट इज क्वाइट डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड इन द फर्स्ट स्टेप. सो आई हैव एक्सप्लेन वेरी डीपली एंड यू नीड टू प्रैक्टिसाइज दैट बाय योर ओन. ओके, पहले मेमोरी एड्रेसिंग हमने कर लिया था, अब हम करेंगे ये मेमोरी डायग्राम. किस तरीके से कौन से चिप हमने कनेक्ट किए. हेयर वी हैव टू डिफरेंट कैपेसिटीज. वन इज 128 बाइट्स एंड अनदर वन इज ऑफ 512 बाइट्स. 128 बाइट्स का क्या लिया था हमने, रैम. एंड 512 बाइट्स का हमने क्या लिया था, रोम. इन केस ऑफ रैम देर आर रीड एंड राइट रैम के लिए. फॉर रोम देर इज ओनली रीड. देर इज ओनली रीड सिग्नल. नाउ व्हाई, बिकॉज इन केस ऑफ रैम यू कैन री राइट द कंटेंट्स और द थिंग्स इन रैम मेमोरी, बट इन केस ऑफ रोम इट इज ओनली रिटर्न वंस. सिर्फ एक ही बार लिखा जा सकता है, बार बार इसको नहीं लिखा जा सकता. तो जब रोम बनाया उसमें डेटा लिखा, अब आपको सिर्फ वो डेटा रीड करना है. एवरी टाइम यू नीड टू रीड दैट डेटा ओनली. ओके, नाउ एज वी सी इन द रैम चिप, द ब्लॉक डायग्राम ऑफ रैम चिप, देर आर सिग्नल सी एस वन दैट इज चिप सेलेक्ट वन, चिप सेलेक्ट टू, रीड राइट एंड एड्रेस लाइन्स. दिस इज अ डेटा लाइन और डेटा बस. दिस 8 इज योर डेटा बस एंड दिस इज योर एड्रेस लाइन. एड्रेस लाइन डिपेंड्स ऑन द कैपेसिटी. एड्रेस लाइन डिपेंडिंग ऑन द कैपेसिटी. इफ द मेमोरी इज ऑफ 128 bytes, then address lines will be 7. If memory is of 512 bytes, then address will be 9. So, जितना capacity होगा memory का उसके हिसाब से आप address lines लेंगे. Address lines may be varied chip to chip, but it is possible that all chips having same data bus, same capacity or same pattern का data bus सब में हो सकता है. Now, this is a CPU, the signals coming from CPU. We have 16-bit address lines. So, using 16-bit address lines, you can interface 64 kilobytes of memory. In this case, we have memory less than 64 kilobytes, so we can easily interface this. Now, another signal is read and write. First of all, just draw the RAM block diagram and this CPU block diagram and number of chips. चार चिप है, पांच चिप है, दस चिप है, वो आपने यहां बना लिया. हर एक चिप में जो जो सिग्नल बनाने थे वो सारे सिग्नल बना लेने आपने. अब ये जो कनेक्शन है ये वाला, ये कैसे होगा ये बताता हूं मैं आपको. नाउ सी इन दिस केस कनेक्ट द रीड विद रीड, कनेक्ट द राइट विद राइट. रैम के रीड को सीपीयू के रीड के साथ, रैम के राइट को सीपीयू के राइट के साथ जोड़ दीजिए. सी क्लियरली रैम के रीड सिग्नल को सीपीयू से जो रीड सिग्नल आ रहा है डायरेक्टली जोड़ दीजिए उसको. सारे रैम के रीड को रीड के साथ, राइट को राइट के साथ. देख लिया. नाउ ये रीड सिग्नल यहां से निकला, डायरेक्टली यहां चला गया. फिर वही रीड सिग्नल आगे कंटिन्यू हुआ, यहां चला गया. सेम इन थर्ड वन एंड सिमिलरली इन फोर्थ वन. सभी रैम में डायरेक्टली चला गया. सिमिलरली द राइट वन, राइट निकला सीधा सीधा चला गया. जहां पर आप ज्वाइन कर रहे हो ना वहां पर एक थोड़ा सा ऐसा डॉट बना देते हैं. लाइक एक लाइन ये है, ये इसको क्रॉस कर रही है, दोनों ज्वाइन नहीं है. अगर आपने इस तरीके से लिखा इट मीन्स दिस लाइन इज ज्वाइंड हेयर एंड ये वाला सिग्नल जा रहा है. So, यहां पर आपने क्या करना है, हल्का सा एक ज्वाइन करना है. ज्वाइन करने से क्या होगा, क्लियरली विजिबल होगा कि कौन सा सिग्नल कहां जुड़ रहा है. क्लियर हुआ. नाउ रीड और राइट सिंपल जुड़ेगा,
उसके बाद जो एड्रेस लाइन्स AD7 लिखा हुआ है, यानी कि सेवन एड्रेस लाइन्स विल बी देयर, सेवन एड्रेस लाइन्स विल बी देयर. सो फर्स्ट सेवन एड्रेस लाइन्स 127. अगर आपके पास 128 है तो 7 रहेगा. लेट आपके पास एग्जांपल है 2K ऑफ मेमोरी, एक चिप जो है वो 2K की है. इन दैट केस हाउ मेनी लाइन्स यू रिक्वायर्ड? 11. सो यू सिंपली राइट 1 से 11, बिकॉज ये लाइन तो सब में ही जानी है. ओके, 1 से 11 लिखकर फिर वो लाइन सब में जाएगी. इस केस में कितनी है? 7 है, तो हमने 1 से 7 लिखा और उसको आपने सभी में कनेक्ट कर दिया. यहां पर भी आप ऐसा डॉट बनाएंगे, यहां पर बनाएंगे एंड यहां पर भी. सो सेवन एड्रेस लाइन सारी चिप्स में कनेक्ट हो गई. अपार्ट फ्रॉम दैट, अब आप इसका अगर एड्रेस मैप देखेंगे, यहां अगर आप एड्रेस मैप देखेंगे इसका, आपने ड्रॉ भी किया हुआ है, 127 तो सब में जा रही है, उसको आपने एक्स लिख दिया. एक्स का मतलब क्या हो गया? डोंट केयर, इसकी कोई मतलब नहीं है. जस्ट सी दीज 8 and 9. फॉर रैम 1 इट इज 00, रैम 2 इट इज 01, रैम 3 इट इज 10, रैम 4 इट इज 11. इट मीन्स इन दो इनपुट से आप क्लासिफाई कर सकते हो इन चार चिप को. सो 8 और 9 इस डिकोडर में गया. दिस 8 एंड दिस इज 9, ये डिकोडर में गया. दिस डिकोडर इज 2:4 डिकोडर, ये वाला जो डिकोडर है 2:4 डिकोडर है. इससे चार आउटपुट निकलेंगी, दो इनपुट से चार आउटपुट निकलेंगी. चारों आउटपुट, द फर्स्ट वन इज CS1, द सेकेंड वन इज CS1 ऑफ सेकेंड, थर्ड वन इज CS1 ऑफ थर्ड एंड फोर्थ इज CS1 ऑफ फोर्थ. क्लियर, समझ में आया? नाउ अब आपको पता रहेगा जब आपने मेमोरी मैप देखेंगे दैट इफ यू आर यूजिंग दिस एड्रेस, इफ यू आर यूजिंग दिस एड्रेस, इट मीन्स 8 and 9 पिंस विल बी 0. 8 and 9 पिंस विल बी 0 इन दिस केस. सो यू विल गेट आउटपुट और डेटा फ्रॉम फर्स्ट चिप ओनली. ओके, जब आप पहला एड्रेस यूज कर रहे हैं, इन दैट केस इसके बीच का कोई एड्रेस अगर आप यूज कर रहे हैं तो क्या होगा? इसके बीच के एड्रेस का मतलब क्या होगा? 8 और 9 में जो पिन है वो सिर्फ 00 रहेंगी, और ये 00 रहेंगी तो सिर्फ ये वाला जो फर्स्ट आउटपुट है आपका, ये वाला, सिर्फ यही वाला आउटपुट काम करेगा. डिकोडर का अगर फंक्शन पता हो, ये बाकी सब डिसेबल हो जाएंगे तो सिर्फ यही वाली चिप सेलेक्ट होगी. ओके, अगर आप सेकेंड रेंज यूज करेंगे लाइक 0080 से 00FF, इसके बीच का कोई एड्रेस यूज करेंगे, इट मीन्स 8 और 9 की वैल्यू क्या हो जाएगी? 1 and 0, 8 विल बी 1 एंड 9 विल बी 0. तो उस केस में दिस सेकेंड, दिस लाइन विल बी एक्टिव, दिस लाइन विल बी एक्टिव. सो चिप 2 विल बी एक्टिव. क्लियर टू एवरीवन? नाउ इन केस ऑफ CS2, CS2 इज एक्टिव लो सिग्नल. एक्टिव लो मीन्स CS2 के ऊपर बार है, मीन्स इसको जब तक जीरो मिलेगा तभी तक काम करेगा. नाउ सी द मैप, सी द मैप, द 10th बिट इज 0, द 10th बिट इज 0 इन केस ऑफ रैम, द 10th बिट इज 0 इन केस ऑफ रैम. रोम के केस में इसकी वैल्यू अलग आ रही है. ओके, सो CS2 के साथ हमने क्या कनेक्ट किया? देखिए CS2 के साथ कनेक्ट हुआ 10th, दिस 10 इज कनेक्टेड विद CS2 of every RAM, CS2 of every RAM. Clear? What is going to happen over here? That CS2 is echo signal, means जब तक उसे zero नहीं होगा तब तक वो काम नहीं करेगा. CS2 कब तक काम नहीं करेगा? जब तक वो zero नहीं होता. Memory map में आप check करेंगे that which pin is zero in case of RAM. RAM के केस में आपने memory map में check किया that pin number 10 is always zero when it is considered for RAM. Okay, RAM के लिए आपने चेक किया पिन नंबर 10 इज 0. ओके, सो व्हाट इज हैपनिंग? आपने RAM के लिए, RAM के CS2 सिग्नल के लिए क्या सेलेक्ट कर लिया? पिन नंबर 10, जिससे आपको सिर्फ 0 ही मिलेगा जब तक आप RAM रीड करेंगे. सो दिस 10 इज कनेक्टेड विद द CS2.
दिस 10 इज कनेक्टेड विद CS2 ऑफ एवरी रैम. क्लियर? नाउ ऑल द कनेक्शंस ऑफ रैम इज डन. ऑल द कनेक्शंस ऑफ रैम इज डन. नाउ सी द रूम. सी द रूम. इन केस ऑफ रूम, यहां जो एड्रेस लिखा हुआ है तो एक्स की फॉर्म में लिखा हुआ है, कोई बात नहीं. अभी देखिए ये रूम की कैपेसिटी थी 512, इट मींस 2^9, तो 9 एड्रेस लाइंस होंगी ना जो आपको चाहिए. तो काउंटिंग फ्रॉम 1 to 9 आप सारी एड्रेस लाइंस तो रूम में दे देंगे. हाउ? 1 to 7 तो यहां से गई, 8 और 9 आपने जो डिकोडर में दी थी वही आप डिकोडर से आगे बढ़ाकर उसमें ले जाएंगे. तो 1 to 7, 8, 9 इसको इकट्ठा करके ये AD9 दिखा दिया आपने, इकट्ठा करके इसको AD9 दिखा दिया. क्लियर सबको? गुड. आफ्टर दैट इट्स योर कॉल, इट्स योर विश कि आप रीड सिग्नल को डायरेक्टली रीड में जोड़ दें. आप रीड सिग्नल को डायरेक्टली रोम के रीड में जोड़ दें, बिकॉज रोम में तो होता नहीं है. रीड जो होगा वो डायरेक्टली आप रीड में लगा दें, ये भी हो सकता है. अदरवाइज रीड सिग्नल को आप रोम के चिप सेलेक्ट 2 में भी लगा सकते हैं. रीड सिग्नल को, जो ये रीड सिग्नल है उसको आपने चिप सेलेक्ट 1 में लगा दिया, आप चाहो तो चिप सेलेक्ट 2 में भी लगा सकते हो. ओके. रीड इज एक्टिव हाई तो इसको आप इन्वर्ट करके लगाएंगे अगर CS2 में लगा रहे हैं तो, और CS1 में लगा रहे हैं तो आप डायरेक्टली लगा सकते हैं. ओके. ऐसा कुछ नहीं है कि इसके लिए आपको कुछ अलग करना है, आप अपनी मर्जी से लगा सकते हैं. नाउ सी वन मोर थिंग इज देयर, द पिन नंबर 10 इज 0 फॉर रैम बट इट इज 1 फॉर रोम. द पिन नंबर 10 इज 1 फॉर रोम. सो व्हाट विल हैपन, आप पिन नंबर 10 को इन्वर्ट करेंगे. अगर ये 1 है तो इसको 0 करेंगे, 0 है तो 1 करेंगे. मीन 0 के केस में सिर्फ रैम चलेंगी और 1 के केस में सिर्फ रोम चलेगी. सो यहां क्या किया आपने, पिन नंबर 10 को सेलेक्ट किया जो सब में जा रहा था CS2 में, उसके आगे इन्वर्टर लगाया, अब वो CS2 के अंदर जाएगा. इट मीन अगर आपने पिन नंबर 10 को 0 कर दिया तो डायरेक्टली रैम सेलेक्ट हो जाएगी, और पिन नंबर 10 को 1 कर दिया तो CS2 तो नहीं सेलेक्ट होगा रैम का, क्या सेलेक्ट होगा, इन्वर्ट करा हुआ CS2 ऑफ रोम. बिकॉज 1 को 0 कर देंगे यहां तो वैल्यू क्या आएगी, रैम के केस में 1, और इसको ये एक्टिव लो सिग्नल है इसको 0 चाहिए, ये नहीं सेलेक्ट होगा, ये रैम सेलेक्ट नहीं होगा. वो 1 इन्वर्टर में नॉट गेट में जाएगा तो यहां से उस 1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0. तो यहां पर ये सेलेक्ट हो जाएगा, तो अब क्या सेलेक्ट हो जाएगा, रोम. क्लियर? रोम सेलेक्ट हो जाएगा. अगर आपको CS1 में अलग कोई सिग्नल लगाना है, इन दैट केस आप कोई भी एक सिग्नल हाई, कोई भी एक सिग्नल हाई इसमें लगा सकते हैं. ओके. और यू कैन डू वन मोर थिंग, इस सर्किट में आप सीधा सा चेंज करके एक छोटा सा ये भी लगा सकते हैं. लाइक मैं इधर ड्रॉ करके दिखाता हूं आपको. लेट दिस इज पिन नंबर 10, इट इज 1. ये लगाया ना अपने CS2 में, CS1 में इसी को लगा सकते हो आप डायरेक्टली. मींस जब 1 आएगा तब CS1 तो सेलेक्ट होगा ही होगा, और उसका इन्वर्ट करके CS2, यानी कि एक पिन से आप दोनों चिप सेलेक्ट चला सकते हो. दिस इज ऑल्सो करेक्ट. आप चाहो तो CS1 में रीड सिग्नल भी लगा सकते हो, 10th पिन को इसमें लगा दिया आपने, RD वाला सिग्नल है उसको चिप सेलेक्ट 1 में लगा दिया, इट इज ऑल्सो पॉसिबल. ओके. कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों ही ठीक है. वेल दिस इज ऑल फॉर टुडे. थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस लिसनिंग. प्लीज फील फ्री टू आस्क फॉर क्वेरीज. यू कैन फाइंड आवर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स जस्ट बिलो द वीडियो. थैंक यू वंस अगेन. हैव अ नाइस डे. थैंक यू.